जी अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हम आपको बताएंगे कि कचौरी किस तरह तैयार की जाती है। ये कमर्शियल रेसिपी है। बाज़ारों में बेकरी पे किस तरह कचौरी बनाई जाती है ये भी हम आपको बताएंगे। ये कचौरी का मसाला है जी, ये देखें, ये कचौरी बना रहे हैं भाईजान। ये भाईजान चिकन की है या वेजिटेबल है या आलू वाली है? चिकन है। चिकन है। नहीं जी, ये चिकन की है। देखिए, ये जो रमज़ान में आपको बाज़ारों में कचौरी मिलती है वो इस तरह बनाई जाती है। ये देखें, चटनियाँ बना खा लो, चटनियाँ बना खा लो। चीनी लैके आएगा फिर चने बन गए न, चने सारा ला रहे थे चीनी लैन गया। चीनी लैके आया। यार मेरी टेंशन एन कढ़ा के तो मैदा तो मिला दे कचौरियां का। कचौरी का क्या रेट है भाईजान? 70 रुपये में। ये 70 रुपए की है जी, ये देख।